तो गाइस मेरे सामने खड़ी है बजाज की पल्सर 125। चलिए जल्दी से इसका मैं आपको एक बार एग्जॉस्ट नोट सुना देता हूँ भाई। और एक ही सेल्फ में भाई बहुत ही आराम से स्टार्ट हो जाती है। इसका आपको फुल डिटेल्ड रिव्यू मेरे चैनल पर मिल जाएगा, तो आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं भाई।